आप एक बार बोलते हैं या अल्लाह तो 70 बार आवाज आता है, बोल बोल बोल। लेकिन इंसान जो है अल्लाह को नहीं पुकारेंगे, 200 आदमी को बोलेंगे ओ भाई, ओ भाई, भाई जा रहा है, ओ भाई। एक बार अल्लाह को पुकारिए, 70 बार जो है मदद करने के लिए आपके पास हाजिर रहते हैं हमेशा 24 घंटा के हिसाब से। इंसान के पीछे जो बोलिएगा 200 बार, तो 1000 बार बोलना पड़ेगा ओ भाई।